भाइयों नमस्कार। भाइयों मैं डॉक्टर जयवीर सिंह पवार पंचगव्य प्राकृतिक चिकित्सा चैनल के माध्यम से आपको एक खांसी जुखाम बुखार की दवाई बता रहा हूँ। भाइयों तुलसी के पत्ता 5 ग्राम, दालचीनी 5 ग्राम, अदरक 5 ग्राम, शहद 5 ग्राम, ताल मिश्री 5 ग्राम, इन सभी को कूट पीट के एक जगह मिला लो। भाइयों 1 चम्मच सुबह, 1 दोपहर, 1 शाम को दिन में 4 बार ले, खांसी बिल्कुल ख़त्म। भाइयों नमस्कार।